हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। दोस्तों बेलगाम में आज बहुत तेज बारिश हो रही है। अचानक ही बादल ऐसे कड़क रहे हैं, घोड़ो घोड़ो करके, ऐसा रोड पे चलने में भी बहुत डर लग रहा है और सब जगह ऐसा पानी भर गया, ऐसी बारिश हो रही है जब मैं क्या बताऊँ आपको। मैं गाड़ी चलाना मुश्किल पड़ रहा है, कब कौन सा पानी के अंदर गड्ढे में गड्ढा आ जाए, कब गाड़ी इधर उधर हो जाए बोल नहीं सकते, क्योंकि सब जगह पूरा पानी भरा हुआ है। चाहे गड्ढे रहने दो या रोड प्लेन रहने दो, मालूम ही नहीं पड़ रहा या कौन सा कैसा क्या है। आपको चलिए देखो, दिखाता हूँ मैं कैसा है बारिश का मिजाज।